सो गाइज़ वैसे तो मुझे बजीज़ पैरॉट पालते हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, पर कुछ दिनों से कुछ कमेंट्स आ रहे थे जिसमें हमारे दोस्त लोग ये कह रहे थे कि सर बजीज़ पैरॉट को आसमान में रिलीज़ कर दीजिए, या फिर कई लोग ये कह रहे हैं कि इन्हें ऐसा कैद करके मत रखिए। तो देखिए, हम इन्हें कैद करके नहीं रखते हैं। बजीज़ पैरॉट जो है ऑस्ट्रेलिया का पैरॉट है, जो कि पालते हैं, उन्हें पता होगा। हम इन्हें यहीं पर ही पैदा कराते हैं, मतलब कि मटकी में ही इनके अंडे बच्चे लेते हैं, जिससे कि दोस्तों होता ये है कि मटकी में ही ये पैदा होते हैं, तो इन्होंने बाहर की दुनिया नहीं देखी होती। और अगर हम इन्हें बाहर रिलीज़ कर देंगे तो इनके साथ होगा कुछ इस तरह का। देख सकते हैं आप ये फ़ोटो के अंदर।